इस सूखी जगह पर बारिश होने वाली है। बंदर तुरंत मिट्टी इकट्ठा करके बहुत सारे बर्तन बनाने लगता है। अब बर्तन बनकर तैयार हो जाते हैं। फिर बंदर आसमान की तरफ देखकर बारिश का अंदाजा लगाता है। तभी अभी तेज बारिश बारिश होगी। शुरू हो जाती है और बर्तनों में पानी भरने लगता है। सुबह तक सारे बर्तन पानी से भर जाते हैं। अब बंदर पानी पीकर अपनी प्यास बुझाता है। धीरे धीरे और भी जानवर वहां आने लगते हैं, आकर पानी पीते हैं। फिर बंदर आसपास छोटे छोटे पेड़ लगाता है और बर्तनों से उन पेड़ों में पानी डालता है। धीरे धीरे वो पेड़ बड़े हो जाते हैं और उन पर मीठे फल लग जाते हैं। अब बहुत सारे जानवर वहां आने लगते हैं। बंदर सबको छांव में आराम करने को बोलता है। सब जानवर हंसते खेलते खुशी से वहां रहने लगते हैं। अब आपकी बारी। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब